एक युद्ध बन जाती है। रेस में विरोधी टीम के रेसर्स अहंकार में डूबे होते हैं और क्लब के लोगों को कमजोर समझते हैं। उसी दौरान युवा टैक्सी ड्राइवर एक खतरे की भविष्यवाणी करता है, सिर्फ सुनकर, लेकिन एक रेसर उसकी चेतावनी को मजाक बनाता है। बाद में वही खतरा सच साबित होता है। इस दौरान रेस को 20 में ही रोक दिया जाता है। बोल्ट टीम की मालिक कहता है कि अब तेरे पास कोई रेसिंग करने वाला नहीं है और वह लड़की से कहता है कि अब क्लब मेरे हवाले कर दे। जब कोई क्लब की ओर से रेस के लिए सामने नहीं आता, युवा खुद सामने आता है और वो भी एक टैक्सी से। सभी उसका मजाक उड़ाते हैं, लेकिन उसकी आत्मविश्वास और कौशल देखकर मालिक को शक होता है कि यही वही रहस्यमयी टैक्सी ड्राइवर है जिसने सुबह उसे ओवरटेक किया था। रेस शुरू होती है। बुल टीम का रेसर तेजी से आगे निकलता है, लेकिन हमारे युवा का टैक्सी धीरे धीरे मुकाबला करने लगता है। बीच में गाड़ी बंद